अगर आप मेरा फेस रिवील वीडियो देखना चाहते हैं तो फटाफट से आप मेरा 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट कराओ गाइस, ठीक है। 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट कराओ, आप मेरा फेस रिवील वीडियो देखोगे। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीतीश, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेस्ट सब्सक्राइबर। तो फ्रेंड्स, एक भाई ने कमेंट किया था, यानी मेरे सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था कि फ़नी साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें नो कॉपीराइट, ठीक है। इस तरह का कुछ कमेंट किया था गाइस। तब इसी का बारे में आज वीडियो लेकर आया हूँ गाइस, मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा, बहुत ही आपको काम का वीडियो होने वाला है, बहुत ही फ़ायदा होने वाला है इस वीडियो से, अंत तक देखिएगा। तो सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन पर आ जाना है, फ़ोन डिस्प्ले पर आ जाना है। डिस्प्ले पर आने के बाद आपको अपना क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, फिर गूगल को ओपन कर लेना है, ठीक है। तो मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना है MI मिक्स किट, ठीक है। यहाँ पे आपको सर्च करना है मिक्स किट। यहाँ पे आपको मिक्स किट सर्च कर लेना है। सर्च करने को पहला नंबर पे वेबसाइट आएगा, इसको आपको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे इस तरह कुछ पेज खुल कर आएगा। यहाँ पे आपको लिखा रहेगा गाइस, देख सकते हैं, और यहाँ पे आपको लिखा रहेगा, ठीक है, वीडियो टेम्पलेट में मिल जाएगा फनी वीडियो, और इसमें मिल जाएगा साउंड इफेक्ट। साउंड इफेक्ट पर हमको क्लिक करना है। साउंड इफेक्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमको बहुत सारा वीडियो साउंड मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हमको बहुत सारा साउंड मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री है गाइस, नो कॉपीराइट, और ना ही 1 रुपया भी लगेगा, ठीक है। कुछ इस तरह का है प्ले होता है। तो फ्रेंड, हमको क्या करना है, सबसे पहले हमको फ़नी साउंड चाहिए। पे आप सर्च करके मंगा सकते हो गाइस, सर्च कर लेना है आपको फनी फनी साउंड, ठीक है। यहाँ पे हमको सर्च करना है फ़नी साउंड, यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। आ गया गाइस फ़नी साउंड, बहुत सारा फ़नी साउंड है। यहाँ पे देख सकते हैं, अगर दिखाता हूँ कितना सारा फ़नी साउंड आया है। यहाँ पे गाइस देख सकते हैं गाइस, बहुत सारा फ़नी साउंड आया है, बहुत सारा फ़नी साउंड आएगा, बहुत ही मस्त मस्त फ़नी साउंड का, जिसको आप अपने वीडियो में यूज करते हैं। आपका वीडियो का बहुत ही, ठीक है। ये बहुत सारा फनी साउंड है। यहाँ पे आप कोई भी साउंड सर्च कर सकते हैं, यहाँ पे आप सर्च करके अपना साउंड ला सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप कोई भी सैड सॉन्ग, फनी साउंड, ये सब बहुत सारे मतलब साउंड है सिर्फ, ठीक है। गाना नहीं मिलेगा, ये साउंड मिलेगा, जो छोटा छोटा क्लिप है, जो अपने वीडियो में आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप कुछ भी साउंड यूज सर्च कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे लिख लेता हूँ साउंड इफेक्ट, ठीक है। यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ ये साउंड इफेक्ट, ठीक है। यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ साउंड इफेक्ट, फिर आकर ही साउंड इफेक्ट सर्च कर लेता हूँ, ठीक है। फिर भी देख सकते हैं कितना सारा आपका साउंड इफेक्ट आ गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 56,977, ठीक है, 56,977 साउंड यहाँ पे आ गए हैं। बहुत सारा मतलब साउंड, छोटे छोटे क्लिप है यहाँ पे। आप अभी देख सकते हैं वीडियो है, म्यूजिक है, इस पर क्लिक करोगे तो बहुत सारा आपको कैटेगरी का वीडियो देखने को मिल जाएगा। फूड्स का देखेगा, जूम बैकग्राउंड, इसे देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद आपको साउंड इफेक्ट में मिल जाएगा अभी बहुत सारा का, ठीक है। गेम का साउंड मिल जाएगा, लाइफ स्टाइल का साउंड मिल जाएगा गाइस, ये सब बहुत सारा मतलब इस पर साउंड मिल जाएगा गाइस, ठीक है। तो आपको भी कुछ इसी तरह से कर लेना है गाइस, ठीक है। तो आज का वीडियो इतना ही गाइस, ठीक है। और मैं जल्द नेक्स्ट वीडियो में जल्दी आऊँगा आपके लिए एक और वीडियो लेकर। तो आप कोई वीडियो को अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। और भाई मेरा एक और बात है कि आप जितना जल्दी आप मेरा 1K सब्सक्राइब कंप्लीट करवाते हो, आप मेरा फेस रिवील वीडियो देखने को आपको मिलेगा, ठीक है। अगर आप मेरा फेस रिवील वीडियो देखना चाहते हैं
तो फटाफट से आप मेरा 1 के सब्सक्राइबर कंप्लीट कराओ गाइस, ठीक है। 1 के सब्सक्राइबर कंप्लीट कराओ, आप मेरा फेस्टिवल वीडियो देखोगे। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।